I would like to introduce you Engineer Syed Ishfaq Hussain Shah. Engineer Syed Ishfaq Shah is celebrated for his outstanding reputation and impressive achievements. Educated at esteemed institutions like Burnhall School, Abbottabad and Cadet College Hasan Abdal CCH, he earned a degree in Mechanical Engineering from Engineering College Peshawar, now UET Peshawar. His academic journey was marked by notable distinctions, including serving as Cadet Captain at CCH and President Student Union at Peshawar University. With decades of experience in Pakistan leading industries, his tenure at Carquin Private Limited, where he served as CEO of the company, is widely respected in the engineering and construction sectors. In addition to his corporate achievements, Engineer Shah has made significant contributions to various boards, including PESCO, Premico, TEPTA, CCH, NICS, and LRH, among others. Presently, Engineer Ishfaq Shah holds among esteemed positions as the founder and chairman of the Syed Zada Group of Companies as diversified conglomerate comprising AXS Pakistan Private Limited, Daily Maidan, and the Syed Zada Foundation. Additionally, he held the portfolio of President Pakistan Football Federation and also holds the prestigious post of chairman of the Constructor Association of Pakistan, CAP, where he actively champions the interests of the engineering community. I would like to welcome Engineer Syed Ishfaq Hussain Shah, ladies and gentlemen, a round. Thank you very much. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. Before I start, I would pay my regards and respects to all my seniors, and especially naming Imtiaz Gilani sir, Vice Chancellor, and then Mr., if I'm not wrong, Dr. Akhtar Naseem Sabu sitting over there, who has come on the chair. व्हीलचेयर सर, आपका आना इस बात की दलील है कि आप इस चीज को या इस शोबे को कितने शौक से और कितने करीब से देख रहे हैं। ये कोई छोटी बात नहीं कि इस शख्स ने इस उम्र में, एंड सेकेंडली सिटिंग मेरे सीनियर इंजीनियर ने Gulbahadur Akhtar Ali Shah, and I'm seeing so many people with white hair, old people sitting, or on top of it, jisko hum kehte hain ki very indisciplined, bade badtameez, bade gacche, wo bache. I am seeing the young lord sitting at the back, so silently and patiently seeing and listening to all what has been said in this last 4 years. Ye main aap logon ko kehta hoon ki ye sabr, ये जिसका मुजाहरा आप कर रहे हैं, मैं आपको अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, दिस विल पे यू नाउ। ये जिस इस्तकामत से आप बैठे हुए हैं, जिस हौसले से, जिस वक्त से सुन रहे हैं, इट्स अ वेरी वेरी जो कहते हैं खुश सा सब्जेक्ट है जिस पर वी आर टॉकिंग, बट दिस शोज योर कमिटमेंट कि आप आए एंड देट यू वॉन्ट अ चेंज। आई बिलीव एंड आई टेल यू दैट दिस गैदरिंग ओवर हियर इज द फर्स्ट साइन ऑफ अ विक्ट्री ऑफ दिस ग्रुप, and this is because of you. मैं आपको स्पेशली जो बैग पर बैठे, प्लीज देखिए ताली बजाने पर कोई पैसे भी नहीं लगेंगे, मुझे पता है कि लेट हो गया, खाना भी नहीं लगा, अभी भूख भी लगी, लेकिन ताली तो आप बजा सकते हैं। The people who have come all the खलक चिरागली दी
د پنجاب له خلک راغلي دي سند دا پسو دي پرکارم نشي کوله خدای را پر مړه دي ته دونه کوجه تور کی ته سند دس از واټ از وانټډ میرا اٹس آلموسٹ ناؤ ٹو منتھس کہ میں اس الیکشن کمپین پر نکلا ہوں اینڈ یو وانٹ بلیو اٹ آئی ایم ٹریولنگ ایٹ دس ایج آئی ایم 74 پلس ناؤ بٹ آئی ایم کمیٹڈ دیٹ آئی ہیو ڈلیور سم تھنگ فار وچ دی پیپل ہیو دی ڈیزائرز اینڈ دی ول لیکن وہ ایسے نہیں ہوگا بیکاز ناؤ دس ون تھنگ وچ از آئی ایم لسننگ اگین ینگ انجینئرس یس اٹ ہیز بیکم اے سلوگن اینڈ ویل میک شیور کہ جو چیز وہ کہتے ہیں ہمارے ڈیمانڈس ہیں وہ پورے کیے جائیں تو میں کہتا ہوں بچو دیز آر ناٹ ڈیمانڈس دیز آر یور رائٹس فار وچ یو ہیو بین ڈیپرائیوڈ سو یو ہیو ٹو فائٹ فار یور رائٹس میں لوگوں کو کہتا ہوں آئی ایم اے ویری اسٹرانگ بلیور اینڈ آئی ٹیل ایوری ویئر کہ جو لوگ روتے ہوئے آتے ہیں وہ ہمیشہ میت کی خبر لاتے ہیں میت کی خبر مجھے مت سناؤ Come on, get up and we'll see to it what is not possible. Everything is possible. Main Islamabad mein baithu and I have a small office in blue area. Main aapko thoda, I want to give a wake-up call to all of you, to all the engineering community. Ki agar isi tarah humne zama pa kisa de, mera kya jata hai, to phir jata hai to jane de. In my small office in blue area, I see people walking in the streets who are they? 2,000, 3,000 people, یہ کون لوگ آگے کہتے ہیں جی یہ آگے ہیں آل پاکستان کلرکس ایسوسیشن والے آگے ان کی ڈیمانڈس ہیں دے گو دیئر دے سٹ ان دیٹ ایریا دیٹ فیمس ایریا ڈی ایریا اینڈ آئی کیپ واچنگ آل دوز تھنگس اور ادھر ٹیئر گیس چلتی ہے وہ بیٹھے رہتے ہیں اور دو دن کے بعد پتہ چلتا ہے آل ڈیمانڈز ہیو بین میٹ دن گزر جاتے ہیں دین وی سی ینگ لیڈیز بچوں بغل میں اٹھائے کچھ 2,000 کے قریب آ رہی ہیں ہو آر دے کہتے ہیں جی یہ لیڈی ہیلتھ ورکرز ہے ان کا کیا ایشو ہے جی ان کی تنخواہیں بھی نہیں ملی اور ان کی پینشن بھی بند ہے وہ بھی جا کر بیٹھتی ہیں اینڈ سو ان دو دن پر بھی ٹیئر گیس چلتا ہے پھر آ جاتا ہے جی آل ڈیمانڈز ہیو بین میٹ اس کے بعد ایک اور ہوتے ہیں اگر یہ سارے آتے ہیں سو ویئر آر دی انجینئرز دین ویئر آر دی ہائیڈنگ وائی آر دا سو شائے آپ کو پتہ ہے پاکستان میں رہتے ہیں پاکستان میں حق چھیننا پڑتا ہے اگر چھیننا چاہتے ہو نکلنا چاہتے ہو آؤ انشاءاللہ میں اللہ کے سامنے حاضر نظر کہتا ہوں میں آپ کو ہر چیز دلوا کے دوں گا لیکن اس طرح نہیں مجھے پچھلے والوں کا مجھے کوئی انٹرسٹ نظر نہیں آ رہا میرا خیال ہے کیونکہ بہت تھکے میں آتا ہوں میں آئی ہیو ٹریول لاج بھی دیکھیں میں کل یہاں سے نکلا آئی ٹریول ٹو لاہور میں نے پروگرام اٹینڈ کیا ان ننکانہ صاحب رات کو ان کی میٹنگس کی سارے ان کے ساتھ لاہور کے ساتھ پھر صبح سے ٹریول کر کے اور مجھے اٹس آلموسٹ ناؤ آلموسٹ 19 آورس کے میں کام کر رہا ہوں تو یار تالی تو بجاؤ کم از کم اٹھ تو جاؤ اپنے آپ کے لیے میں کوئی پیسے تو نہیں مانگ رہا آپ سے بڑے افسوس کی بات ہے یہ کیا کہیں گے یار پنجاب کے لوگ یہ خدا کی قسم سے میں ننکانہ میں تھا تالیوں کی اتنی گونج تھی کہ میں نے کہا روک لو بس کافی ہو گیا تو یہ بات ہے میں آپ کو جگانا چاہتا ہوں آئی وانٹ ٹو گیو یو ویک اپ کال یہ جو بات کرتے ہیں کہ نہیں ہوتا ایوری تھنگ از پاسبل اینڈ وی میک اٹ پاسبل وین وی کم ٹو پی سی اینڈ آئی پرومس رائٹ ان فرنٹ آف یو کہ اگر میں مجھے موقع مل گیا اگر 3 مہینے میں نے نہ کچھ کیا آئی ول جسٹ واک آؤٹ آف دی آفس لات مار کے چھوڑ گیا جاؤں گا واٹ از آل دس آف اے ہسٹری کبھی کسی نے سنے اسٹرائک ان اے ملٹری انسٹیٹیوشن کیڈٹ کالج اسلمداد ویئر آئی واز اے سینئر کیڈٹ آئی وینٹ آن اے اسٹرائک I was asked to leave in the last 3 months of my career. میں چھوڑ دیا but it was for a cause. Then was I was the president, the only president 1973, engineering college, who was independent, no party background, nothing of such, and a desk scholar. I won that election. وہ کیوں ہوا? It was because of a commitment. I had a team of dedicated friends. And you all, something میں دیکھ رہا ہوں اٹس اراؤنڈ 800-900 بوائز سٹنگ اوور ہیئر یہ بیٹھے اس کے ساتھ تو میں مل کر پورا پاکستان کو الٹا دیتا ہوں کیا آپ اٹھو گے کیا آپ اپنے آپ کے لیے آؤ گے آواز تو دو پیچھے سے آپ کی میں ان سے سننا چاہتا ہوں پیچھے سے آپ لوگ ہاں تھوڑا اور کہ ادھر آواز آئے آپ کی
देखें, वी आर नॉट लिविंग इन, मैं इस दो महीने में मेरी जिंदगी का एक नया एक्सपीरियंस था. आई हैव वर्कड इन द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, आई हैव वर्कड इन प्रोडक्शन इंडस्ट्रीज, आई वर्क ऑन डिफरेंट बोर्ड्स, बट दिस एक्सपीरियंस थ्रू विच आई एम गोइंग नाउ इज एब्सोल्यूटली डिफरेंट. लाइक गोइंग टू द एकेडमिया, लिसनिंग टू देयर प्रॉब्लम्स एंड देयर इश्यूज, आई एम सो ग्रेटफुल टू डॉक्टर शहाब एंड कैप्टन टीपू हु एकॉम्पनी मी टू एवरीवेयर. एंड मैं कहता हूँ कि जी ये चीज़ें मुझे कुछ समझ नहीं आती, यू हैव टू एडवाइस मी, लेकिन मुझे आहिस्ता आहिस्ता आई हैव स्टार्टेड पिकिंग अप थिंग्स. And by the time if you get this another 15-20 days, inshallah, at least वो ज़्यादा नहीं तो 25-30% मुझे समझ आ जाएगा. लेकिन having said that, क्या आप लोग इस सब चीज़ के लिए तैयार होंगे, हाँ या ना? अल्लाह अल्लाह आपको नेकी के दे, उनको खाने का कहें भाई, उनको सारे को आवाज़ दी, किसी के पेट में कुछ है नहीं, ज़ोर से कहें, हाँ ठीक है ना जी. तो बात मैं कहता हूँ, देखिए वी कम टू प्रोफेशनलिज्म नाउ. कोई चीज देखिए, मैंने इंजीनियरिंग की 1973, नाउ इट्स पास ऑलमोस्ट 5 decades. मैं कभी जिंदगी में, आप याद रखें, मैंने कभी हार नहीं मानी. मुझे डिफिकल्ट से डिफिकल्ट टास्क दिया गया एंड आई हैव अ मेंटोर, हुज नेम इज जनरल फर्रुख जावेद, ही वाज द चेयरमैन. मुझे एक दिन कहा कि शाह साहब जाए नथे गली बाड़िया रोड बंद है, आई हैड नेवर सीन स्नो इन दैट इन माई लाइफ. मैं चला गया एंड दैट वॉज टोटली न्यू. लेकिन एट द बैक ऑफ माई माइंड वॉज अ डिटर्मिनेशन, अ कमिटमेंट, आई मेड दैट पॉसिबल. और अगर आज मुझे कोई कहे कि पूरा लवारी टनल को साफ करना, आई कैन डू इट. ये कैसे होता है? द विल एंड द डिटर्मिनेशन. मैं आपको लाना चाहूंगा, अपने अंदर विल पैदा करो. ये क्या कर रहे, मेरा नहीं हुआ, मैं नहीं करूंगा, खुद जो रोते हैं मैंने बार बार कहा, तो ऐसे चलता रहेगा. आपकी जो इश्यूज हैं, दे आर नॉट डिमांड्स. आई डोंट कंसिडर एनी ऑफ दीज थिंग्स एज अ डिमांड. I take them as a right for which you have been deprived. So, you have to fight. You have to contest for it. You have to raise your voice. Nobody else, na koi paighambar aayega, na koi nabi aayega. Aapne apni jang khud ladni hai. And inshallah, agar aap khade honge, I'll take the lead for you. Ye PC, I know now what is PC. I have never remained a member of PC. Ye main aapko bataun. I have never ever remained a member of PEC. Lekin having said that, mujhe samajh aa gaya ki ye cheez karte kya hai. And I tell you everything that you, if you give me a chance to go there and enter that office, you will see to it what sort of change is there. We have to revamp the total PEC. Iska humne mukammal ukhad bichhad kar dena hai. Yahan corruption ka, ye ladkon ka zameen khareedna aur bechna. Main aapko ek aur bataun, why did I come for this job? I was never interested in this PC elections. One day I got a telephone call in the morning, 9:30. Ek bacha tha. Main aapko Allah ki kasam se sahi baat bata raha hu. Why I came to this? Mujhe kehte hai ki I want to sell my this degree for 1 year. Maine kaha kitne paise chahiye? Mujhe kehte hai ji 1,80,000 rupaye chahiye. Maine kaha okay. I just wanted to confirm is it whether it was true or wrong. Usi din dopahar ko mujhe dusra bacha call karta hai. कि सर डू यू वॉन्ट टू बाय माई डिग्री. मैंने कहा यस. कितने पैसे मांगे? उसने कहा जी 1,25,000. एंड द सेम इवनिंग अराउंड 8 o'clock आई गेट अ थर्ड कॉल एंड अ बॉय सेड इट टेल्स मी सर मैंने डिग्री बेच दी. मैंने कहा आपको कितने पैसे चाहिए बेटा? कहते 25,000. 25,000. मैंने कहा वाई दिस 25,000? उसने कहा सर मैं जैसे एक यंग इंजीनियर कहकर गया, आई अप्रिशिएट दिस करेज. कहता जी मेरी माँ बाप ने सब कुछ बेच दिया, भेड़ बकरियाँ बेच दी, मेरे माँ बाप का ख्याल था इंजीनियर, आज मुझे 6 माह हो गए हैं, मैं घर भी नहीं गया हूँ. यकीन करें मैं आप सच कहता हूँ, हम भी औलाद वाले हैं. ये जो यंग बैठे हैं ना, आप जितनी उम्र हैं उतने मेरे भी बच्चे हैं. माई सन इज ऑल्सो 40 ईयर्स, माई डॉटर इज 42, सो यू आर द सेम एज. तो आई कंसिडर यू एज माई सन्स. इफ आई लाई टू यू, that it means I am lying to my son also. But rest assured, whatever I say over here, I mean business. Going to PC doesn't mean to become a chairman. So what a chairman or no chairman? Lekin ye baat zarur main aapko kehta hu, if we are in that office, we have to look into each and everything what's happening over there. Woh to bhi uska PC hai nahi, to ek
करप्शन का अड्डा बना हुआ है, हमें पता है बाहर, मैं उधर जाता नहीं हूं लेकिन मुझे पता है। नाउ दिस पीपल हुम आई हैव सेलेक्टेड, ये देखें ये गुलदस्ता मैंने बनाया, और मैं केपी का एक छोटे से सूबे का जिसके टोटल 40,000 वोट्स हैं इन द पाकिस्तान यूनियन काउंसिल, मैं कर्ज लेकर बाहर निकलूं। मुझे कई लोगों ने कहा, मैंने कहा मैं हक पर निकलूंगा और अल्लाह मेरी मदद करेगा, और अल्लाह ने मुझे इस शक्ल में पूरा गुलदस्ता फरिश्तों में दिया। ये मेरा कोई रिश्तेदार कोई नहीं है, मेरा इनके साथ कोई ब्लड रिलेशन नहीं है। Somebody is from Sindh, somebody from Hyderabad, ye aa gaye, and they are all committed with one voice. And what is that voice? And that is, together we have to make a change. Isra mein university mein gaya to ye jaise aapne young bache keh rahe hain, it was the same voice, and that was from the academy. To maine unse pucha ki aap logon ne vote bhi to diya hua hai, kehte ji humne vote diya tha. तो मैंने कहा आपके कैंडिडेट तो जीते हैं, एंड द परसेंटेज ऑफ द पीपल सिटिंग इन दिस पीसी मोर देन 70% इज द एकेडमिया, तो आपके मसला हल नहीं हुआ? कहते जी हमने तो उनको वोट भी दिया था तो फिर गए थे। मैंने कहा फिर आपने उसको फॉलो किया? कहते नहीं। आपने उसके जाके दरवाज़ा खटखटाया? नहीं। तो मैंने कहा आर यू लिविंग इन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका? आर यू रिजाइडिंग इन यूके और चाइना कि आपका काम ऑटो पे चलेगा? यू हैव टू फॉलो थिंग्स, यू हैव टू परस्यू थिंग्स, यू हैव टू फॉलो थिंग्स विद परपेचुअल परसुएशन, एंड दैट इज द ओनली थिंग यू कैन अचीव योर थिंग्स एंड टारगेट्स। तो ये मैं आपको कहता हूं कि कोई चीज नामुमकिन नहीं है, हम हर चीज कर सकते हैं और एवरीथिंग इज पॉसिबल, इट इज डूएबल। द ओनली थिंग इज आर वी कमिटेड टू इट, डू वी हैव द विल टू डू इट। मैं आपसे सारों से पूछते हैं कि जो हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, आपसे जनरली बात करता हूँ, हमारे अपने घर भी तो सारों के चल रहे हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह सबके घर चल रहे हैं ना कि नहीं? कोई जवाब नहीं है। किसी अपने निज़ाम चला रहे हैं अपने घरों का, वो क्यों चलता है? आपके बच्चा सुबह 8 बजे स्कूल जाता है, 2 बजे वापस भी आ जाता है, शाम को ट्यूशन भी पढ़ता है, एक गाड़ी भी रखी हुई है, बिजली का भी कराते हैं, मेंटेनेंस भी कराते हैं, फ्लश कराते हैं, वो भी ठीक कराते हैं, हर चीज़ कराते हैं, एंड एवरीथिंग इज रनिंग परफेक्टली। व्हाई? उसकी वजह यह है कि यू आर ओनली सिंसियर विद द बाउंड्रीज ऑफ योर हाउस, उस तक हमारी दयानतदारी, कमिटमेंट और ऑनेस्टी वहां तक है। द मोमेंट वी गेट आउट ऑफ दैट हाउस एवरीथिंग इज ओवर। तो हमने ये जो लोग बैठे हुए हैं, दिस 700 और 600 और 800, आई कांट काउंट देम, अगर ये सारे इकट्ठे होकर हम ये कम अज कम ये 800 आदमी, 800 घराने, 800 खानदान इकट्ठे हो जाएंगे, डोंट यू थिंक वी कैन मेक अ चेंज? आप किसी को जवाब ही नहीं है तो मैं क्या करूं? मैं तो समझता हूं आप इतने सेटिस्फाइड बैठे हुए हैं। अल्लाह ने हमारी हर जगह मदद की, मैं आपको बताता हूं, आई एम अ फाइटर एंड विल कीप ऑन फाइटिंग। मुझे आपने कहा कि यू आर कमिंग फ्रॉम केपी के, मैंने सो व्हाट? मैंने कहा मेरे साथ ऐसे शेर भी हैं, ऐसे ऐसे लोगों का गुलदस्ता मेरे साथ आ गया, विच मेक्स मी स्ट्रांग। ये वो लोग हैं जो ब्रिंग चेंज लाएंगे, एंड एवरी पर्सन इज अ कमिटेड मैन, और ऑन ओथ मेरे साथ बात करेंगे। When we go for elections, we will take a note before the elections. कि अगर हमने किया, अल्लाह को हाजिर नाजर जानकर हमने ये कमिटमेंट करनी एक जगह बैठकर कि हमने जाकर हमारा ये मिशन है और हम इसको अचीव कर देंगे, नहीं होगा, that man will be out of poverty. ये दिस हमारा प्रोग्राम है। क्यों? मुझे जिंदगी में अल्लाह ने बड़े मौके दिए। मैं अब छोटा सा वाक्य सुनाता हूँ। आई एम ऑल्सो द डिस्प्यूटेड प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन। द फर्स्ट मीटिंग विच आई वॉज शेयरिंग, मेरे साथ मेरे बुजुर्ग, मेरे प्यार करने वाले आमिर डोगर सिटिंग ऑन माय राइट, जाहिर शाह फ्रॉम केपी की ऑन माय लेफ्ट, 3 एमएनएस राइट इन फ्रंट ऑफ मी, लेडी एमपीएस एंड आर्मी एंड ऑफिशियल्स, 24 एंड ऑल। तो मैंने उनको एक बात कहा, मैंने कहा जी इससे पहले कि हम पहली मीटिंग का आगाज करें, आई वॉन्ट टू मेक वन थिंग वेरी क्लियर, एंड दैट थिंग इज आई विल बी द लास्ट मैन ऑन दिस अर्थ टू सी or accept or to forgive anybody who's involved in corruption. I was in office for 18 months. Aap khuda ki qasam se kisi ki ye mil zindagi ke do biscuit faltu kha ke jata. This is what we have to do in PC. And that money which is there, that has to be spent on the young engineers. Kyun nahi lagaye un paison ko? Main bhi aaya hu udhar baare mein, dekha aapko model sa dekha, I couldn't usko samajh mujhe nahi aayi ki kya tha, but something new by some young engineers. मैं तुमको देखना चाहूंगा, वो दिस बॉयज जिन्होंने ये गाय और बनाई है, आई वुड लाइक टू, अगर हैदर मौजूद तो आई वुड लाइक टू सी देयर फेसेस, वो आर दे जिन्होंने बाहर गाड़ी रखी हुई है। आज उस इधर यार
सामने आओ। वेल डन, फर्स्ट टाइम, क्या बात है। ये देखें, दीज आर द बॉयज हु कैन मेक अ चेंज। मुझे नहीं पता, आई डोंट नो वेयर ही कम्स फ्रॉम, लेकिन इसने काम किया। एंड अल्लाह ने अगर मुझे मौका दिया, आई विल मेक श्योर एनी बॉडी विल डूइंग दिस सॉर्ट ऑफ थिंग, हम वी विल बी फर्स्ट पर्सन टू प्रमोट दोज बॉयज। ये करने हमने, ये मैं चूंकि मैं यंग इंजीनियर्स को एड्रेस करता हूँ बार बार। थैंक यू बेटा, वेल डन सर, एक्सीलेंस। रात काफ़ी बीत गई है, दिल तो करते बहुत बोले, बट सम सर्टेन पीपल देयर टू गो बैक टू लाहौर। मैं एक बहुत एक सर आ गया मैसेज के 12 बज गए, ठीक है सर, मुझे तो अभी आपने दी भाई। चलें, मैं सैयद नफासत हुसैन शाह साहब यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ, एंड इज़ दी चेयरमैन ऑफ दी Engineers Association of Pakistan. This Engineers Association of Pakistan by itself is a very big body in Punjab, especially in Punjab. So, इन्होंने कल फैसला किया, he was also contesting for chairman. We convinced that our motives are the same, our issues are the same, why don't we unite? तो उन्होंने कल फैसला किया, नफासत शाह साहब की पूरी कंपनी उनकी बोलते हैं एसोसिएशन ने, कि he withdrew his name from chairmanship. और इन टर्न बिग है प्लीज शाह साहब। तो शाह साहब नाउ विल बी कंटेस्टिंग बाय माय साइड एज माय सीनियर वाइस चेयरमैन। तो सर ये मेरे लिए पंजाब के लोगों की तरफ से इट्स अ बिग गिफ्ट। देर आर अदर पीपल हु आर आल्सो इन नेगोशिएशन विद अस, इंशाल्लाह वेरी सून विल बी फॉर देम, वो भी इंशाल्लाह। थैंक यू शाह, थैंक यू वेरी मच सर। One another very important announcement. देखें जो मज़ा यूनिटी में है ना, वो किस चीज़ में नहीं है। एक और हस्ती मेरे साथ बैठी हुई है, अतौर अहमद साहब बैठे हुए हैं जी सर। इन्होंने कल हमारे ग्रुप के हाथ में विड्रॉ कर लिया सर, एंड यू सेड आई एम गोइंग टू सपोर्ट यूनाइटेड डिलीवर। तो देर आर साइंस, दीज आर दी साइंस, मैं जो कहता हूँ सर। थैंक यू वेरी मच सर, अल्लाह आपको खुश रखे सर। थैंक यू वेरी मच एंड वर्क टुगेदर सर। तो ये देखें, मैं आपसे एक कमिटमेंट लेना चाहता हूँ, क्या जिस इखलाक, जिस मोहब्बत और जिस जज्बे के तहत यहाँ बैठे, वुड यू कंटिन्यू विद इट और नॉट? ज़रा हाथ तो उठा लें, पीछे वाले और भी यार, पीछे वो बहुत लोग हैं, बहुत उधर तक, ये लेफ्ट वाले राइट वाले प्लीज हाथ उठाओ यार। ये देखो, ये यू आर गिविंग अ मैसेज टू पंजाब के इधर के लोगों में क्या यूनिटी है। दिस इज व्हाट इट इज, थैंक यू। बस ये आखिरी बात है कि मैं जो मेरे सीनियर बुजुर्ग इंजीनियर्स बैठे हुए हैं, मेरे जूनियर्स बैठे हुए हैं, मेरे बरखुदारान बच्चे यंग इंजीनियर्स बैठे हैं, आई कैन गिव यू अश्योरिटी कि अगर खुदावंद करीम ने मौका दिया, ये मैं आपको बताता हूँ, आइदर आई विल कंटिन्यू, अगर मैंने काम किया तो आई विल कंटिन्यू द ऑफिस, अदरवाइज आई जस्ट पुट द ऑफिस एंड कम बैक। ये मेरा आपके साथ वादा है, एंड दिस इज़ अ कमिटमेंट फ्रॉम माई टोटल टीम। ठीक है जी, ये सारा मैं सब की तरफ से, और आई एम रियली ग्रेटफुल एंड आई फील ऑनर्ड दैट एवरीबॉडी हैज़ ट्रेवल्ड 500 टू 700 किलोमीटर्स आए हैं मेरे साथ, एंड देन दे विल बी गोइंग बैक। तो सर आई एम सो ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू, आप आए एंड स्पेशली वाइस चांसलर साहब आने के चले गए सर, उधर चले गए सर। तो वाइस चांसलर साहब सर, और मैं बताता हूँ जी, इनके पास में जब गया मैं, अल्लाह ताला जब रास्ता सीधा करता है सर, आई गॉट अ कॉल जस्ट गो सी गो एंड सी वाइस चांसलर साहब कैसर साहब, और जब मैं पहुँचा आई एम सो ग्रेटफुल टू हिम। इन्होंने मेरे साथ मैक्सिमम जितनी देर मैंने ये बात की, इन्होंने मुझे 3 मिनट में कहा कि शाह जी आई एम विद यू एंड आई सपोर्ट यू। सर आई सल्यूट यू सर। ये सारी टीम जो बैठी है, असल में सर इन सब की कमिटमेंट वाले हैं अब अलग बहरा सर, इन्होंने देख लें बड़ी जनरस ऑफर ऑफर आई हुई है सर, और आई एम स्पेशली थैंकफुल टू द असिस्टेंट कमिश्नर जी फॉर योर
listening so carefully on such a subject. Young engineers का कुर्तो engineering forum का हसन सुन रहे हो, इनका बड़ा अच्छा। अच्छा, देखिए जी, मैं स्पेशल करता हूँ, मुझे मैं मुबारकबाद देता हूँ तमाम यंग इंजीनियर्स को स्पेशली, कि जो आप यंग कहते थे ना, वो अब ब्रांड बन गया, इट हैज़ बिकम अ ब्रांड नाउ, नोबडी कैन इग्नोर यू। ये याद रखो, ये आपकी इस यूनिटी को रखें, अगर ये यूनिटी आई कायम रखे तो इंशाल्लाह टुगेदर विल मेक अ चेंज। इस वक्त एक आखिरी बात कि मैं आई एम रियली ग्रेटफुल टू दिस कुर्दबा इंजीनियरिंग फोरम, वहाँ पे सुलेरी साहब और उनकी टीम तशरीफ है। सुलेरी साहब, वेरी सुलेरी साहब, कुर्तबा इंजीनियरिंग फोरम वाले चले गए। अच्छा, तो उन्होंने भी हमारे साथ सपोर्ट का ऐलान कर दिया फ्रॉम पंजाब। इट्स अ बिग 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 ऑर्गेनाइजेशन और इनका दे हैव मोर देन 4,000 to 5,000 मेंबर्स, रेगुलर मेंबर्स। सो ये मैं समझता हूँ अल्लाह के नबी की तरह से ये सच्चाई और जानत की कदम है। मैं आप तमाम लोगों का, तमाम इंतजामी के, आसिफ खान साहब आपका, मेरे अपने बुजुर्ग प्रोफेसरों का, मेरे कोलीग्स का, मैं देख रहा हूँ सफेद नासर साहब को देख रहा हूँ, और लोगों को देख रहा हूँ, सुहेल साहब देख रहे हैं कि कब तकरीर ख़त्म करेगा। एनीवे, मैं आप तमाम लोगों का परवेज साहब शुक्रगुजार हूँ। मेरे बहुत सारे क्लास फेलो बैठे हुए यहाँ पर, आई एम सो ग्रेटफुल एंड आई फील सो ऑनर्ड दैट वी हैव गिवन सो मच ऑफ योर प्रेशियस टाइम ऑफ योर फैमिली बैठे और इस लेट आवर तक हमारे सुन रहे हैं। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू ऑल, अल्लाह हाफिज़।